अगर आप भी एक गेमर हो तो आपकी जिंदगी बन सकती है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस गेम खेलना है। ये कंपनियां देंगी आपको 1 लाख रुपए हर महीने। कुछ गेमिंग कंपनियां लोगों को सिर्फ गेम खेलने के लिए 1 लाख रुपए से भी ज्यादा देती है। इसे कहते हैं गेम टेस्टर। इनका काम होता है नए गेम्स को घंटों तक खेलना, ताकि उनमें छिपी बग्स, ग्लिच और दिक्कतों को ढूंढा जा सके। लेकिन सुनो, जितना मजेदार लगता है ना, उतना है नहीं। सिर्फ एक ही लेवल को 50 बार खेलना पड़ सकता है, सिर्फ एक बग पकड़ने के लिए। आपको हर छोटी चीज का ध्यान रखना होता है। कैरेक्टर मूवमेंट कर रहा है, बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा है। कई बार 8 से 10 घंटे की शिफ्ट होती है और स्क्रीन से आंखें हटाना भी मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आपको गेमिंग का शौक है तो ये काम आपके लिए स्वर्ग से कम नहीं। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और नहीं आया तो लाइक के बटन को चप्पल फेंक के मारो। मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।